देख सकते हैं ये नट निकला है इसके अंदर से, ये देख सकते हैं ये नट निकला है। और ब्रेक शू का हालत देख सकते हैं आप, ये ड्रम का भी हालत देख सकते हैं किस तरीके का हो गया है। देख सकते हैं इसका जो है ब्रेक शू किस तरीके का हो गया है, ये देखिए। और एक ही नट पे ये गाड़ी चल के आया है, देख सकते हैं एक ही नट पे चल के आया है ये, और बाकी सब देखिए कैसे चूर हो गया है। तो देख सकते हैं हमारा चक्का रेडी हो चुका है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।